নিবিড় সম্পর্ক সে গভীর সম্পর্ক সে নিবিড় সম্পর্ক সে গভীর সম্পর্ক রহি থাও প্রভু তুম সঙ্গে আম রহি থাও প্রভু তুম সঙ্গে আম পবিত্র সম্পর্ক সে অতুট সম্পর্ক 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 জাগতিক প্রেম অটে মূল্যহীন তুম প্রেম মহিয়ান সেই প্রেম আজি পাইথিবা হেতু মনুছু নিজকু ধন্য বিশ্বস্ততাম রহিব জীবনে যেবে হইয়া বিছিন সঙ্গে হেব তেবে সিনা প্রভু তুম সঙ্গে হেব চিরস্থায়ী সম্পর্ক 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 দর্শক বন্ধু নমস্কার, মু আইরিন সম্পর্ক ডিজিটাল মিডিয়া দ্বারা প্রস্তুত এই বিশেষ কার্যক্রম অনুভূতির পদে মধ্যকু আপনমানকু স্বাগত করুছি।
ଅନୁଭୂତି ଜ୍ଞାନ ଆହରଣର ସର୍ବୋତ୍କୃଷ୍ଟ ଉତ୍ସ ଅଟେ। ଶିକ୍ଷିତ କି ଅଶିକ୍ଷିତ ସମସ୍ତେ ଅନୁଭୂତିରୁ ହିଁ ଅନେକ କିଛି ଶିକ୍ଷା ପାଆନ୍ତି। ଅନୁଭୂତି ହିଁ ଜଣେ ବ୍ୟକ୍ତିକୁ ସଫଳତାର ସୋପାନରେ ଗଢ଼ାଇ ନିଏ। ଆମ କାର୍ଯ୍ୟଦକ୍ଷତା ଆମ ଅନୁଭୂତି ଉପରେ ନିର୍ଭର କରେ। ଆମ ଦୈନନ୍ଦିନ କାର୍ଯ୍ୟ ହିଁ ଆମକୁ ଅନୁଭୂତିର ଗୋଟିଏ ପାହାଚରୁ ଆଉ ଗୋଟିଏ ପାହାଚକୁ କଢ଼ାଇ ନିଏ। ଅନୁଭୂତିରୁ ଯାହା ଶିଖୁ ତା ଆମକୁ ନିପୁଣତା ଓ ସଫଳତାର ଶୀର୍ଷରେ ପହଞ୍ଚାଇ ଦିଏ। ଭାବି ଦେଖନ୍ତୁ ତ, ଏ ଜଗତର ମନୁଷ୍ୟ ସ୍ୱର୍ଗର ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ସହିତ ଯେତେବେଳେ ସମ୍ପର୍କ ସ୍ଥାପନ କରେ, ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ସହିତ ଚାଲିବା ଆରମ୍ଭ କରେ, ଈଶ୍ୱରଙ୍କର ପବିତ୍ର ସହଭାଗିତାରେ ମଧ୍ୟ ସବୁବେଳେ ରହିବା ଆରମ୍ଭ କରେ, ସେଇ ଅଲୌକିକ ଅନୁଭୂତି ତାକୁ ଆହୁରି କେତେ ସିଦ୍ଧ ପବିତ୍ର ସୁନ୍ଦର କରିନଦେବ। ତେବେ ଆସନ୍ତୁ, ଏପରି ଅନୁଭୂତି ସମ୍ପନ୍ନ ବ୍ୟକ୍ତିବିଶେଷଙ୍କୁ ନେଇ ଆସିଛି ଆଜିର କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଅନୁଭୂତିରୁ ପଦେ। ଆଜି ଆମ ସମ୍ପର୍କ ଷ୍ଟୁଡ଼ିଓରେ ଅଛନ୍ତି ସମ୍ମାନୀୟ ଅତିଥି ଶ୍ରୀଯୁକ୍ତ ଡକ୍ଟର ବନବିହାରୀ ମହାପାତ୍ର ଓ ତାଙ୍କ ସହଧର୍ମିଣୀ ସୁରମା ମହାପାତ୍ର। ତେବେ ଚାଲନ୍ତୁ ଦେଖିବା ଆଜିର ବିଶେଷ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଅନୁଭୂତିରୁ ପଦେ। ନମସ୍କାର ପ୍ରିୟ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ସମ୍ପର୍କ ଡିଜିଟାଲ ମିଡ଼ିଆ ଦ୍ୱାରା ପ୍ରସ୍ତୁତ ଅନୁଭୂତିର ପଦେ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମର ଆଜିର ଅଧ୍ୟାୟକୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ମୁଁ ଅଳକାନନ୍ଦା। ଜୀବନର ଯାତ୍ରା ପଥରେ ଚାଲୁ ଚାଲୁ ଆମେ ଅନେକ ବ୍ୟକ୍ତିଙ୍କର ସମ୍ପର୍କରେ ଆସିଥାଉ, ଆଉ ଯେଉଁମାନଙ୍କ ସମ୍ପର୍କରେ ଆସିଥାଉ ସେମାନଙ୍କ ଅନୁଭୂତି ଆମ ଜୀବନକୁ ଅନେକ ପ୍ରେରଣା ଦେଇଥାଏ। କିଛି ଅନୁଭୂତି ଆନନ୍ଦଦାୟକ ହୋଇଥାଏ ତ ଆଉ କିଛି ଅନୁଭୂତି ଖୁବ୍ କଷ୍ଟଦାୟକ ହୋଇଥାଏ। କିନ୍ତୁ ଯେଉଁମାନେ ସର୍ବସୃଷ୍ଟିକର୍ତ୍ତା ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ଉପରେ ନିର୍ଭର କରନ୍ତି, ଯେଉଁମାନଙ୍କ ସମ୍ପର୍କ ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁଖ୍ରୀଷ୍ଟଙ୍କ ସହିତ ସୁଦୃଢ଼ ଥାଏ, ସେମାନଙ୍କ ଅନୁଭୂତି ଆମ ଜୀବନ ପାଇଁ ଖୁବ୍ ପ୍ରେରଣାଦାୟୀ ହୋଇଥାଏ। ସେହିପରି କିଛି ଅନୁଭୂତି ନେଇ ଆଜି ଆମ ଷ୍ଟୁଡ଼ିଓରେ ଆମ ସହିତ ଯେଉଁ ଅତିଥି ଦମ୍ପତି ଅଛନ୍ତି ସେମାନଙ୍କୁ ଆପଣଙ୍କ ସହିତ ପରିଚିତ କରିଦେଉଛି। ସେମାନେ ହେଲେ ଡକ୍ଟର ବନବିହାରୀ ମହାପାତ୍ର ଏବଂ ତାଙ୍କ ସହଧର୍ମିଣୀ ଶ୍ରୀମତୀ ସୁରମା ମହାପାତ୍ର। ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଆଜି ଅନୁଭୂତିରେ ପଦେ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମକୁ ସ୍ୱାଗତ ଜଣାଉଛି। ଡକ୍ଟର ବନବିହାରୀ ମହାପାତ୍ର 1945 ଜାନୁଆରୀ 10 ଦିନ ଜନ୍ମଗ୍ରହଣ କରିଥିଲେ। 1969 ସାଲରେ ସେ OIITରୁ ଭେଟନେରୀ ସାଇନ୍ସ ଏବଂ ଆନିମାଲ୍ ହଜବେଣ୍ଡ୍ରିରେ ସ୍ନାତକ ଡିଗ୍ରୀ ହାସଲ କରିଥିଲେ। ତାପରେ ସେ 30 କାଳ ଭୋଲ୍ଟାସ୍ କମ୍ପାନୀରେ କାର୍ଯ୍ୟ କରିଛନ୍ତି। ବର୍ତ୍ତମାନ ଡକ୍ଟର ମହାପାତ୍ର କଟକ ଖ୍ରୀଷ୍ଟିଆନ ଏଜୁକେସନ୍ ବୋର୍ଡ଼ର ଭାଇସ୍ ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ଭାବେ ଦାୟିତ୍ୱ ତୁଲାଉଛନ୍ତି। ଶ୍ରୀମତୀ ସୁରମା ମହାପାତ୍ର 1950 ଅକ୍ଟୋବର 22 ଦିନ ଜନ୍ମଗ୍ରହଣ କରିଥିଲେ ଏବଂ ସେ ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁଖ୍ରୀଷ୍ଟଙ୍କୁ ନିଜର ବ୍ୟକ୍ତିଗତ ତ୍ରାଣକର୍ତ୍ତା ରୂପେ 1967 ସାଲରେ ସ୍ୱୀକାର କରିଥିଲେ। ତାଙ୍କର ଶିକ୍ଷାଗତ ଯୋଗ୍ୟତା MA BEd, ତଥାପି ସେ ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁଙ୍କର ଆହ୍ୱାନ କ୍ରମେ ଅଳ୍ପ କିଛି କ୍ଷଣ ଅଧ୍ୟାପନା କଲେ ମଧ୍ୟ ସେସବୁ ଛାଡ଼ି ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ସେବାରେ ନିଜକୁ ସମର୍ପି ଦେଇଛନ୍ତି। ବର୍ତ୍ତମାନ ଶ୍ରୀମତୀ ସୁରମା ମହାପାତ୍ର OM ଲେଡ଼ିଜ୍ ୱିଙ୍ଗ ଅର୍ପନାର ଓଡ଼ିଶାର ଷ୍ଟେଟ୍ କୋଅର୍ଡ଼ିନେଟର୍ ଭାବେ ଦାୟିତ୍ୱ ତୁଲାଉଛନ୍ତି। ଶ୍ରୀଯୁକ୍ତ ମହାପାତ୍ର, ଆପଣଙ୍କୁ ପ୍ରଥମେ ପଚାରିବି ଆପଣଙ୍କର ବାଲ୍ୟକାଳର ଅନୁଭୂତି କ'ଣ ତାହା ଆମକୁ ଟିକିଏ ଜଣାନ୍ତୁ। ବାଲ୍ୟକାଳ ମୋର ଯେପରି ଭାବରେ ଘରେ କଟିଥିଲା, ସେତେବେଳେ ସମସ୍ତେ ପ୍ରତି ଘରେ ସେଇ ଅବସ୍ଥାରେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ପିଲା ବାପା ମାଆଙ୍କର ବାଧ୍ୟ ହୋଇକି ସବୁଆଡ଼େ ଯିବା ଆସିବା କରିବା ସହିତ ପାଠକୁ ଠିକ୍ ସମୟରେ ପାଠ ପଢ଼ୁଥିଲେ। ଅବିକା ତାମାନେ ନୁହେଁ ଯେ ଅବିକା ପିଲାମାନେ ପାଠ ପଢ଼ୁନାହାନ୍ତି, ମୁଁ ଏଇଟା ପିତାମାତାଙ୍କୁ କହିବି। ଆଜି କ'ଣ ହେଇଛି, ମନକୁ ବହୁତ କଷ୍ଟ ଲାଗେ। ଅନେକ ଘରକୁ ମୁଁ ଯାଇଛି, ରବିବାର ସନ୍ଡେ ସ୍କୁଲ ବା ଚର୍ଚ୍ଚ ଯିବା ନିମନ୍ତେ ନାହିଁ। ଏଠି ଆପଣଙ୍କୁ ଗୋଟେ କଥା ପଚାରିବି, ଯେତେବେଳେ ଆପଣ ପରିବାରରେ ଛୋଟ ଥିଲେ କିଏ ଆପଣଙ୍କୁ ପ୍ରଭୁ ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟଙ୍କ ବିଷୟରେ ପ୍ରଥମେ ଜଣାଇଥିଲେ ପରିବାରର? ବାପା ମା କାହା ଦ୍ୱାରା ପ୍ରେରଣା ପାଇଥିଲେ? ବାପା ମା, ଯିଏକି ଭେରି ଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ, ସନ୍ଡେ ମିନ୍ସ ଅଲ୍ ଚିଲଡ୍ରେନ୍ ସୁଡ୍ ଗୋ ଟୁ ଚର୍ଚ୍ଚ ସନ୍ଡେ ସ୍କୁଲ। ହଁ, ତାହେଲେ ଆପଣଙ୍କ ଆତ୍ମିକ ଅଭିବୃଦ୍ଧିରେ ପିତାମାତାଙ୍କର ବହୁତ କିଛି ଦାୟିତ୍ୱ ରହିଛି। ସବୁକିଛି ଖାଲି ମୋର ନୁହେଁ, ଆମ ଟାଇମ୍ର ଯେତେ ପରିବାର ଦେଖିବେ ସମସ୍ତେ ସନ୍ଡେ ସ୍କୁଲ ଇଜ୍ ଏ ମଷ୍ଟ। କିନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଁ କହିବ, ମୁଁ କମେଣ୍ଟ କରୁନାହିଁ ବା ଯୁଗ ଓଲଟି ଯାଇଛି ବୋଲିକା ମୁଁ କହିବିନି, ସମସ୍ତେ ନାଇଁ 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 ତା'ର ସେ କୋଚିଂକୁ ଯିବ,
से जापरि स्वदेश को कोचिंग को जीव कारण बहुत पैसा दिखाई ये बर्तमान श्रीमती महापात्र आपण को बाल्यकाल विषय किसी पचार किपर कटी मोर बाल्यकाल गोटे अति बड़ विराट पर कटिचे मु विशेष भाव प्रभु को धन्यवाद दिए मोर सांत बापा आम छोट बेलू से कौन करते आम को सबुबले प्रभु मार्ग में चल थे सांत बापा अवदान मोर बाल्यकाल कथ कह दिन ठारू मो पर बहुत बेसी रही कहीं बाइबल रू पदमुखस्त नक खावा मिलन यही भाव में संडे स्कूल जीवार मस्ट थिला एवं आलोक भाईका जीवार जोटा वर्तमान सी बोली आम कह यूनियन सी यूनियन कहचु आम निश्चित भाव में जॉइन करूँ से आमको निद पड़ ना से प्रत्येक भाई भी मुझे कहूँ जोबले मोर बाल्यकाल विषय मन पकाए मुझे को हेतु पाइली से अलरेडी मोर बारटा कि तेरटा भाई भी जाते कारण मोर बापा भाई मैंने समस्ते आम एकाठी गोटे जॉइंट फैमिली रोलु तेणु से मितर मुझे जो बढ़ी मुझ सतरे पर बड़ झील हिसाब से मुझे सेत मोर कर्तव्य मुझे लिभली मोर बाल्यकाल बहुत प्रभु में कटिचे आ प्रभु संगति में मोर कटिचे आज से गर्वित अनुभव निश्चय डॉक्टर महापात्र आपण आत्मिक अभिवृद्धि आप रोल मॉडल बोली भावुंत से कह कार्य कर बेलर यहाँ मो एक्सपीरियंस से मो स्त्री थिला वाईएफसी यूथ फॉर क्राइस्ट सेठिकार कटक ये लीडर हिसाब से सेतेबले जणे हैदराबाद रु आसुथिले डॉक्टर चंद्रशेखर जिए कि रिटायर्ड प्रोफेसर ऑफ इंग्लिश उस्मानिया यूनिवर्सिटी वन ऑफ द रेपुटेड मोस्ट रेपुटेड यूनिवर्सिटी तांकु देखिले आपण केबे भावी परिबे ने ये जणे प्रोफेसर आउ रिटायर्ड पुणी आसुचंती एत नम्र धीर एत साधारण लोक हिसाब से वाईएफसी को तीन दिन आसती अल्टरनेट मंथ रे टू टीच स्टूडेंट हाउ टू रेस्पेक्ट अदर्स एट द सेम टाइम जिकि से माने सबु प्रकार कार्यकलाप पाठ सहित से माने किपरि आहुरी उन्नत भाव में निजको प्रदर्शन करिपरिबे से तांकु सिखांती तांको विषय रे छोटो जिनस मु कहूँ प्रथम थर से बहुत भल पाती जीवा समय रे से डिनरटा आम घरे खाइबे आम घर स्टेशन जीवा से जेतेबेले खांती तांको गर्जियस जिनस जमा ये नहीं परिबा गोटाई दीटा हबो से नहले कहिबे तमे अधिक जो मो विषय रे मनोनिवेश करूच सेटा ठीक नुहे आई एम ए स्मॉल मैन ऑर्डिनरी मैन आई विल कम एंड गो ताले एवरी टाइम आई विल कम आई विल टेक डिनर प्रथम थर स्टेशन को जाइचु स्टेशन रे गाड़ी आसीबा समय हे गला बगी रो नंबर दर्शा जाए स्टेशन रे ट्रेन रो मु तांको पचारिली प्रथम एक्सपीरियंस मोर जे व्हाट इज योर बगी नंबर से किछि कहुना खाली अनौचंती मु कहली आश्चर्य कथा मु तो बगी नंबर न कहले हम सेइटि ठिया हबु आम अन्य जगह ठिया हेले टिके जिबाकु पड़िबो कोठी मु जानी नै हेतु अल्टीमेटली आसीगला ट्रेन आसला बेलू आपण मैंने भल भाव जानी थे जनरल बगी आपण इंजिन पाखे थाए तीन टा आउ लास्ट रे तीन टा था इंजिन पाखर गोटे बगी चलने को आरंभ कले मुझे बुद्धे रिजर्वेशन पाई जीवाटा ऑर्डिनरी ट्रेन रे करते कितु एत बड़ लोक उस्मानिया यूनिवर्सिटी रिटायर्ड प्रोफेसर इंग्लीश से ऑर्डिनरी केमती जी सहित सुभाष बाबू जी वाईएफसी रे से दीटा बैग को धरिक उठीगल आप विश्वास करें जिते उठिल लोक अच्छा कितु दुईट लोक खिड़िक पाखे मान विंडो पाखे बसी थे भल सीट जोटा से मैंने ठिया हो गल या जी न देखी से विश्वास करें से आदर से बसइले जमी चिन्हपरच लोक ट्रेन छाड़ा चलीगला ये मुझे पचार चाहे जे आपण
योग्यता पाई चाकरी सरकारी चाकरी करने कि आप कहीं प्राइवेट चाकरी जॉइन करते मो निज भूल आम जस्ट पास आउट कला बेल को चाकरी नाला दी तीन मस लगला आते अन्य सब सीनियर माने कहिले फास्ट पोस्टिंग तो तुमरो गाँ माने बहुत दूर रे हबो गोटे गोटे जगह एमती अच्छी प्लेस ऑफ पोस्टिंग जहाँ कि आप बस रे ओल्लैकि 6 किलोमीटर चलिया को पड़ो पिला छुआ धरिक से ही अनुसार प्रिपेयर हे जॉइन करियापाई तापर पर आस्ते आस्ते आप टाउन आड़ को ये करेंगे सहीटा मत गोटे माइंड रे सदावे थाए मो पिला टिके समस्त आशा था इंग्लिश मीडियम रे पाठ पढ़ापाई आ गाँ गंडा तो सीठी इंग्लिश मीडियम ना मुटा कहूँ यहाँ 70 से किसी सेमती स्कूल कॉलेज से सब जगार विशेष रे नथिला ए प्राइमरी थिला कि कौटी थी तापर मुझे चिंता कली मुझे से चाकरी नौकरी अन्य किसी चाकरी व्यवस्था अच्छी एमती दी तीन दिन हेला बेलू जड़े बाबू बैग नहीं कि आम घर पाखे थिला जो रिप्रेजेटेटिव मानकर गोटे रहा जगह आश्रयस्थल माने आश्रयसन रोटे ये थिला से जड़े बुढ़ा लोक मत देख ओले कहले कौन अबिका ना जस्ट रिजल्ट भी बाहर नहीं आपनी कि सर्विस करबे मुकेले हाँ हम तो आश्चर्य भाव में कहले 25 तारीख माने से बोध 15 तारीख होता है आमार सेल्स मैनेजर आस कटक होटेल इंटरव्यू होगा आपनी आसबे एकटा आमा के ये कर दे एप्लीकेशन मुझे देली मुकेले कौन एमती जाकर पहुँचले सांगे सांगे गोटे चाकरी हो जीव मुझे मत कही 3टा बेलू आस मुझे जाए 30 खंडे पिला जा आनेक भितर एक्सपीरियंस अच्छा आंतु मत लास्ट ट्रीट डाकिले आहले कालीठू जॉइन कर मुझे केमती से मिलला से मिलला दी तीन मस मु कार्य करूँ बालेश्वर जाए गोटे जड़े आसिक खबर दे जो भी अच्छी डका आ गोटे कंपनी रे मो जोटा कंटिन्यू करी लास्ट छे वोल्टास कंपनी सेटे काम करले हाँ। ठीक अछि दर्शक बंधु वर्तमान विरति रे समय आमे गोटे छोटो विरति नबा पुणी फेरिबा विरति परे आमर कार्यक्रम को जहार नाम अनुभूति रे पदे विरती पर पुणी आपण मानक आम कार्यक्रम को स्वागत करुच्ची श्रीमती महापात्र आपण के भी पचारि आपड़ जन सुलेखिका आपण लेखक अनुभूति संपर्क किसी आम सहित सेयार करेंगे निश्चय मुझे कह मत बहुत भल लगे लेखिका हिसाब से परिचित हवाटा बहुत सौभाग्यर विषय हुए तो अनेक जानती ना मु बहुत मानने पंचम श्रेणी में पढ़ुली प्रथम गोटे लेखा मोर बाहर गोटे कविता लिखा पड़ता अगस्त 15 पंचम श्रेणी पढ़ुली से जतियों पता को नहीं चार लाइन रोटे कविता लेख बोली मुझे कौन लिखी से कविता किसी मन नहीं सर्टिफिकेट मो पाखे अभिजय अच्छे मुझे प्रथम पुरस्कार पाई पूरा होल स्कूल गंजाम डिस्ट्रिक्ट स्कूल कंपिटन होता पूरा से ब्रह्मपुर रही पाठ पढ़ु गोटे वर्ष
तेणु सेत मोर लेखा क्यारिअर आरंभ हो तापर धीरे धीरे मोर जो कॉलेज भी जाइनी मुझे पर्यंत मोर प्रथम आरंभ है ख्रीष्टीय साहित्य पत्रिका गुड़िकर लेखा मुझे को नवम क्लास रे पढ़ुली नवम क्लास रे मोर एबे जाए स्टिल मन अच्छी दुई बंधु नहीं गोटे गल्प मुझे आरंभ करी आटा एत आप्रिसीएटेड होता से जुगल किशोर महांती थे बिशप आते मैंने कहले तू कौन लिखिचु से मानने मोर निजर कन्फिडेन्स बढ़ीगला से परठू मोर लेखा आरंभ है ताकु नहीं मु आरंभ कली मोर लेखिकार जीवन एवं विशेष भाव में मुझे आनंदित आज जे लेखिका भाव में बहुत परिचित परिचित कारण आपणकर लेखा गुड़िक खूब हृदयस्पर्शी होता है मनुष्य जीवन सहित सामंजस्य था लेखा मत भल लगे प्राक्टिकाल इश्यू गुड़ाक लिखापी कारण मुझे स्वप्न देखे मुझे मो जीवन में स्वप्न कौन आज पर्यटन मत किए पचार तुम्हें कौन स्वप्न देखी बोली मुझे स्वप्न कि जिनस जाने मो अति बास्तव मोर जीवनधारा तेणु बास्तव जीवन चरित्र गुड़ाक मुझे बहुत भल भाव लक्ष्य कै पुरुष हूँ स्त्री हूँ वृद्ध वृद्धा छोट पा जेकोसी व्यक्ति होता ना कहीं मत भारी भल लगे व्यक्तिगत जीवन में व्यावहारिक प्रयोग तार कौन रही आस्पेक्टा को देखी मोर लेखाटा को सब बड़े से आरंभ कै लिखापी निजे जाने से केते दूर अनेक को साय करे निश्चय मुझे जानवर आप प्रभु सेवा कार्यरे ओडिशा भितर कौन ओडिशा बाहर को बहुत समय जाती से विषय किसी अनुभूति आम कह निश्चय मोर बहुत अनुभूति अच्छी कारण जो गुड़ाक मुझे के भावि नी से जगह को जीवि बोली सेमती जगह को मध्य प्रभु मत नहीं मु मोर चाकरी जीवन आरंभ कली पिला माने जेतबल को बड़ हले से पर्यंत मु चाकरी करू नथिली कारण मु जाने जे मोर पारिवारिक समस्या रही मोर वृद्ध सासु ससुर मो पाखरे अछंती वयस्क से मानको देखा हम तेणु मो पिला माने जेतबल को स्कूल गले मु आरंभ कली अल्प किछि दिन पई चाकरी रो अनुभूति पाइबा पई किंतु मु इच्छा करथिले लेक्चररशिप मध्ये अप्लाई करि परिथांती से थिरे मध्ये मु मन देनी बीएड कली केते बेले ना जेते बेले मोर पिला माने स्कूल जाय कि पंचम श्रेणी रे पढुतला मोर पुओ जेते बेले को सेते बेले मु बीएड परीक्षा देली बीएड निजे जाय क्लास अटेंड करी बहुत कष्ट आपण चाकरी मध्ये करथिले मछरे अल्प दिन पई अल्प दिन मोर चाकरी बरसे प्राय हां गोटे वर्ष गोटे जगार पब्लिक स्कूल वाइस प्रिंसिपल भाव में कम करी आ गोटे जगार पांच वर्ष गोटे टीचरशिप करी मुझे चाकरी जीवन अनुभूति विषय टी कह कि मोर विशेष भाव में मुझे बहुत खुशी हुए चाकरी करथिबा जेतिकी समय मु पाइथिली मु बहुत अन्य विश्वासी मान पिला मानको मध्य साहाज्य करिछि शिक्षा दान दबारे तेणु शिक्षा दान दौ दौ एबे पर्यंत मध्य मु ना कहिबी नाही किंतु गोटे कथा मु कहे जे एमती भाव में मोर गोटे स्टूडेंट अच्छी जे वर्तमान दुईटा पिलार बापा मध्य हो जाइछि किंतु से एबे पर्यंत मते मन रखिकिरी मिस बोली तो मते डाकिबो ता छोडा तार पिला मानको भी सिकैछि बुढ़ीमा मिस से माने भी आरंभ कले बुढ़ीमा मिस देखापी तेणु से मानक जदि मु फोन में मते धमकई देबी एबे पर्यंत से सुनिबे मो कथा रखिबे तेणु मते खुशी लगे कौन सब पिला मानकर चरित्र गढ़ापी तेणु मुझे भाविली जो पिला मानकर चरित्र गढ़ु गढ़ु प्रभुंकर अभिप्राय मो प्रति बहुत भिन्न रही तेणु मुझे से स्थिर कली ना मु प्रभुंकर कार्य देवी कहीं जदि मु स्कूल चाकरी करी कि अन्य कौन सेकुलर जॉब करी तेल मु प्रभु मोर सृष्टिकर्ता मु समय दे पारिनी आपण तो सेवा कार्य अच्छा छड़ा आप साहित्य साधन करा छा पर ये तीन टा भीतर किपर टाइम टा को एडजस्ट करचंती बहुत संघर्ष करची बहुत संघर्ष करची केमिती ना मते बहुत भल लागुतला विवाह पूर्वरु 1976 मसिहारे विवाह होइतला किंतु ता पूर्व पर्यंत मु बहुत सोइबा को भल पाउतली आ जेते बेले मु सोउतली मते सब बेले मोर भितरु जेंति किबडे कहुतला तोर सोइबा अभ्यास को परिवर्तन कर काही कि ना मु जाने जे मोर स्वामींकर चाकरी थिला कंपनी सर्विस केते बेले समयर मध्य शेड्यूल नथिला सेथिपई मु मोर समय को एडजस्ट कली आ प्रभु पाखे बहुत प्रार्थना कली आ प्रार्थना करिया परे मो निजर निद समय को काटि देली केमिति काटि देली अभी आपन माने सुनिले आश्चर्य हेबे निश्चित भावरे केमिति ना मोर रात्रिर सोइबा समयटा को मु काटि देली बहुत काटिली काटिली सेतळ को सासु ससुर जेतळ को थिले सकाळ 7टा बेळ को टेबल रेडी हबार थिला जलखियार तेणु केमिति मु काटिबी कोन करबी बहुत कष्ट करे छोट छोट पिला मान को नेकरी मध्ये मु आरंभ करिछि किंतु सेते बेले कोन कली मोर लेखा जोटा मोर प्रायोरिटी थिला मोर लेखा
तेणु लिखिली जितेबल को आरंभ कली से राति समस्ते सोइला परे चुपचाप होकर बस मोर लेखा मोर साहित्य साधना से बेलूर प्रभु सेवा कार्य करवा पर्यटन मुझे मनस्थ कली बाहर को जीवाई मु घरे करूली अन्य मानक शिक्षा दौली बाइबल शिक्षा दौली विभिन्न प्रकार यूथ फॉर क्राइस्ट हगाई मिनिस्ट्री बाइबल सोसाइटी रे पनरे मध्य आपण अछंती बहुत माने स्टेट कोऑर्डिनेटर नारी मानक मध्य रे कार्य करछंती नारी मानक मध्य रे कार्य कर ए सब मु जानिली जे ए सब प्रभुंकर अभिप्राय रहिछ किंतु मु मोर टाइम को प्रायोरिटाइज करली मो निज समय को काटिकिरी मु बाइबल लेखा लेखी आरंभ कली एवं पिला माने स्कूल जीवा परे रंधा रंधी इत्यादि मोर घर काम रही सासु ससुर प्रति केबे हेले अवहेला करिनी एवं ता सहित मोर प्रायोरिटी जहाँ थी बाहर को जीवाई प्रभुंकर से मोर सासु ससुर गला मु 2003 बाहर को जीवा आरंभ कली जोटा बर्तमान आपन कहिले जे स्टेट कोऑर्डिनेटर भाव में अर्पण मिनिस्ट्री देखिए और मत बहुत महिला मानक भितर कार्य करने मु बहुत आनंद अनुभव ये मुझे पुणी पचारूँ बर्तमान परिस्थिति रे बर्तमान पर जपरी परिस्थिति ता भीतर नारी मान भूमिका कौन आम कौन परामर्श आपे मुठी कहीपे जे नारी मैंने प्रथम आविष्कार करने दरकार जे व्हाट गिफ्ट्स गॉड हैज गिवन टू मी ईश्वर मत कौ गिफ्ट गुड़िकी मोर निजर व्यक्तिगत जीवन में मुझा व्यवहार कर सीटा आई हाव टू फाइंड इट आउट फर्स्ट से प्रथम जदि मुझ खोजिक जापरि तेल मुझ निश्चित भाव में बढ़ी पारि मोर पर विषय जहाँ पचारे परिवार जदि मोर स्वामी मुझे न पाई था तेल मुझ कौन प्रकार बाहर को जापारती ना एवं मुझ समस्त मैंने एनकरेज कै पर जो मैंने अच्छा से मैंने केमती प्रभु व्यवहृत हो पारे विभिन्न प्रकार भाव में निजर ईश्वरदत्त ज्ञान को व्यवहार करेंगे से विषय में परामर्श दे पारि ये जे मोर स्वामी पर स्वामी पाइबा दरकार तेणु ये बहुत खुशी हुए मुझे रांधिवाड़ी रखीदेक जाए मोर शाशु ससुर गलापर मुझ आरंभ कली जो बाहर को जीवाई रांधिवाड़ी जो रखिकी जा लुण पड़ नाइदे जहाँ कर पिता पोड़ा जला जहाँ थी से खाई आसल के अभोग करना खावा विषय तेणु मुझे विषय में निश्चिंत थाए और सहयोग से पाए मत ने छाड़े आणवे मुझे कि चाहिए मत नहीं छाड़े और मो सांगे जा मत नहीं आसवे अनेक समय मुझु सहयोग पाई से प्रभु को धन्यवाद दिए पर हिसाब से मोर से महिला मैंने जदि से आडजस्टमेंट निज भितर कर पारे तेल कौन प्रकार कौन विषय से मैंने आकम्प्लीश पारे ना डॉक्टर महापात्र आपण को भी पचार स्वामी हिसाब से एबे तो सुनिलु श्रीमती महापात्र आप खूब सुंदर स्वामी रो जो दायित्व आपन लिभेइछन्ति आपन बर्तमान आम परिवार मानकु ख्रीष्टीय परिवार को जने पिता हिसाब से किपरि हबा उचित कहिबे सुनंतु एटा डिपेंड करूची इंटरपर्सनल एडजस्टमेंट आउ सबु बेले मन रखिबे कारण मोर सेतबेले एमती परिस्थिति थिला मु केतबेले ऑफिस को आसबि के जानती नहीं केतबेले कुआडे जीवी किसी जानती नहीं मुझे कंपनी रे जॉब करती आ मु सबुबेले जॉब टाकु प्रायोरिटी दिए सेइति पे मोस्ट ऑफ द टाइम मोस्ट ऑफ द वर्क सी डज इन द फैमिली पाठ पढ़ाइवा को आरंभ करी तंकु ये करिया एमती कि आज का समाज रे के का को एडजस्ट करू चाहु ना सेति पे आज अनेक ब्रोकन फैमिली भी हेलानी तार रिजिम भी अछि से बहुत बड़ो डिस्कशन होबो अबिकार प्रेजेंट सिचुएशन रे पुओ झियो परस्पर से तो एडजस्ट करन हे दे दर करी पारु ना अनेक क्षेत्र रे जोटा की मु ओपनली अनेक किछि जिंसो कहि परिबि नै सेथि पई हमर निहाते दरकार परस्पर से एडजस्टमेंट करले एको ख्रिस्टीय परिवार गढ़ि उठिबो आ खाली गोटिए छोटो प्रोफेसर जा विषय रे मु कहिल गोटिए लाइन खाली कहिनि दिने सुविधा थिला मु सकाळु जाई थिली तांको पाखु गेस्ट हाउस थिले चर्च ऑफ गॉड रो मु खोलिकिरी पचारली सर व्हाट हैज हैपेंड ऑलवेज यू कम बाय कहले यस मु कहले व्हाई यू आर रिटायर्ड प्रोफेसर यू शुड एंजॉय योर लाइफ बाय डूइंग वाईएफसी वर्क से कहले देखो इफ आई कैन बुक ए टिकेट फॉर सेकंड क्लास एससी आई कैन बुक ए टिकेट इवन फर्स्ट क्लास एससी बट आई डोंट वांट वाई यू डोंट नीड लिटिल कम्फर्ट कल कम्फर्ट हि इज गिविंग थर्ड क्लास आम से कहतलु मैंने जेनराल कंपार्टमेंट गॉड इज देयर द मोमेंट ही पीपल नोज ही हैज कम
आई डोंट हैव दैट मच ऑफ पर्सनालिटी से कोला है कि पतला है कि लोको फॉर मी दे आर जस्ट लिविंग देयर गुड सीट एंड ऑफरिंग मी आई एम नॉट दैट ग्रेट पर्सनालिटी और एनीथिंग हाउ दे नो मी गॉड इज टेलिंग देम लुक ही इज माय मैन ही इज कमिंग प्लीज यू एडजस्ट हिम आउ तांको सहित होल नाइट मु जो कथाबार्ता करे प्रभु विषय प्रभु को ईश्वर किए ठू आरंभ करे इनसेड ऑफ टू थ्री पीपल टेन पीपल विल गैदर यही जो चान्सटा मत प्रभु दौंती मुझे छाड़ कैनि से ऑलवेज आई प्रिफर विथ जनरल कंपार्टमेंट टू ट्रावेल यहीटा मस्त बड़ जिनस मुझु शिखी जोटा कि शिखिले भी आम के निज जीवन रे ता देखे पारू बापारू ताप दुखित श्रीमती महापात्र आप पचार आगामी पीढ़ी पर कौन परामर्श देवा चाहती मुेष कथा कहे जे निजर विशेष गुण को आविष्कार करने सहित बर्तमान जो पीढ़ी आम से निकट में कौ आदर्श देखा से विषय सचेतन हो निजर व्यक्तिगत जीवन को समीक्षा करने सहित अनेक समय आम माँ भाव में भावि था जे मु किछि करि परबिनी मो दे किछि काम हबनी एमती बोली भी भाभी था कारण बहुत माँ मान मुझे शुणी अनेक समय किंतु मुझे से परामर्श देवाक चाहे मोर आगामी पीढ़ीपाई मैंने आज अच्छु का नु कि मोर प्रिय झील मैने बहु मैने जीवन जदि मनीष ही बचाक आम अपेक्षा करुचु तेल निश्चित भाव व्यक्तिगत जीवन में आम व्यवहारिक हवाक चेष्टा करूँ प्राक्टिकल हवाक चेष्टा करूँ आकाशे उड़ीबा को इच्छा कले हुए तो समस्त आकाशे उड़ीबा को सुजोग मिल न पारे किंतु भूमि रे थाई आम किपर भाव निजर उत्तम गुण को व्यवहार करूँ प्रभु पाखे आम जदि समर्पित जीवन प्रत्येक समय रभु जदि आम निर्भर रखु तेल निश्चित भाव आम तर गौरवपी बची पारू और अनेक किसी अवदान आम अंपर जाहु आज आपणकर अनुभूति निश्चित भाव अनेक खूब प्रेरणा दे दुईज आज आम संपर्क स्टूडियो को आसी आमको निजर अनुभूति बांटी थी संपर्क परिवार तरफ आपण मान दुईज को अशेष धन्यवाद दर्शक बंधु निश्चय आज कार्यक्रम आपण मान बहुत भल लगी आज तो समय हो गला आजपी पुणी आपण मान सहित आम आसवा आगामी अध्याय ठीक यही दिन यही समय आउ किसी नुआ अतिथि मान सहित आज विदाय दिंतु नमस्कार आज्ञा दर्शक बंधु केमिति लगिला आज कार्यक्रम निश्चय जनाइबे एवं अनुभूतिपदी कार्यक्रम को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करिबे जोगाजोग निमन्ते आमर व्हाट्सएप और मोबाइल नंबर 8218600182 देखा भूलिबे नहीं यूट्यूब चैनल द्वारा प्रसारित संपर्क डिजिटल मीडिया नेटवर्क रे प्रति शुक्रवार संध्या 7:45 समय तेबे आज पाए विदाय दिंतु रही नमस्कार।